So hey guys, welcome back to another very important video session from Ozone Classes. I'm your dear friend Vipin Kumar Sharma, and in this video we will be talking about a trick to understand the naming and the numbering of nitrogenous base rings. यानी कि हम लोग पढ़ चुके हैं about purines and pyrimidines. हम उनके कुछ important characters देख चुके थे कि किस किस positions पर आपके nitrogen present होंगे, which are the specific positions in purines and pyrimidines that are going to form the N-glycosidic linkage with that of sugar. लेकिन हम यहाँ पर उनकी नंबरिंग की बात करने वाले हैं, which we have skipped in the earlier lectures. So this lecture is totally dedicated to their characteristic features as well as their numbering. So before starting this lecture, I just want you to know that we are very active on Telegram as well as on Instagram. So if you want to become a part of our Telegram group, so just search कीजिए Ozone Classes on Telegram and you will be a part of that. And you can also follow me on Instagram. My user handle name is Vipin Sharma Biology. All right, and rest of the things are already mentioned on this tree. You can just have a look. Now let's talk about pyrimidines and purines, as their structure is already suggesting a lot of things about them. The basic structure, okay, this is the basic outline of purines and this is the basic outline of pyrimidines. So we are going to label these things as much as possible. The very first property of both of these are they are heterocyclic, okay. And heterocyclic basically means that they do have elements other than carbon and hydrogen. जो आपके hydrocarbons होते हैं उनमें carbon और hydrogen के अलावा अगर कोई और element present है, then that will be called as your heterocyclic. आप organic chemistry के बिल्कुल basic lectures में इस बात को पढ़ चुके होंगे. Since these are nitrogenous bases, तो obviously यहाँ पर nitrogen present होगा. You can have a look at here. Since the nitrogens are present other than carbon and hydrogen, they are termed as heterocyclic in nature. All right, now let's talk about the members, that how many members are going to be present over here. So ab is cheez ko thoda sa detail mein samjhenge aur thodi si yahan par jo hai cheezon ko bariki se dekhne ki koshish karenge. There is first member numbered 1, then 2, then 3, 4, 5, 6 benzene like ring is present over here. It simply means that there are going to be 6 members of this ring, okay. There are 6 members which are present in this pyrimidine ring. जब आप बात करते हैं purine की, then this ring is exactly replicated to this place. जो ring यहाँ पर present है, exactly वही ring यहीं पर present है. This is also a pyrimidine ring which is present over here. लेकिन इस pyrimidine ring के साथ साथ there is another 5-membered ring which is present. Okay? And this 5-membered ring is called as your imidazole ring. Okay? आपका imidazole ring इसे कहा जाता है. So, ये जब 6 मेंबर और 5 मेंबर की रिंग जब फ्यूज करेंगी, then they are going to fuse at 2 positions. This is position number 1 where both of these rings are fusing and this is position number 2 where both of these rings are fusing. अगर आपकी दो रिंग्स दो पोजीशंस पर फ्यूज करती हैं, तो ओवरऑल रिजल्टेंट क्या होगा? This is 6 मेंबर्ड रिंग, this is 5 मेंबर्ड रिंग एंड दे आर फ्यूजिंग एट 2 पोजीशन. इट मींस दैट दे आर गोइंग टू यील्ड अ रिजल्टेंट रिंग ऑफ 9 मेंबर्स. 6 plus 5 is 11, but since they are fused at 2 positions, so ये दो position एक ही बार count होंगी. So दो position आपकी minus होने के बाद 9 membered ring आपकी बनी. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 4 और 5 हम लोग already count कर चुके हैं ये वाला. So अब 7, 8, 9 membered ring is present in case of purines. So in case of pyrimidines, it is 6 membered ring, but in case of purines, it is 9-membered ring which is present. यानी यहाँ पर एक pyrimidine ring आपके सामने present होगी और यहाँ पर एक imidazole ring आप लोगों के सामने present होगी. After that, आप लोगों को करना क्या है? अब आप लोगों को यहाँ पर इनके number जो हैं वो decide करने. So number decide करने के लिए there is a very basic thing कि आप लोगों को start करना है from a particular position. अब pyrimidine में आपका जो lowest number है, it is going to be present at the downward end. सबसे नीचे आपका present होगा. Because it is going to form the N-glycosidic bond. अब जाहिर सी बात है, आपका N-glycosidic bond कौन-कौन बना रहा था? जो आपका purine था, उसका आपका number 9th nitrogen और जो आपका pyrimidines था, इसका number 1 nitrogen. So pyrimidine का number 1 nitrogen आपका sugar के साथ bond बनाएगा. That is your glycosidic bond. And to be very specific, it is going to be N-glycosidic bond. ये आपका यहाँ पर बनेगा. सिमिलरली आपका जो 9th पोजीशन ऑफ नाइट्रोजन है प्यूरिन्स की, ये वाला आपका एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड यहां पर बनाएगा. आई होप यू गॉट दिस वेरी वेल. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट इट इन द प्रीवियस लेक्चर्स.
सो अगर आपने मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस के मेरे लेक्चर्स नहीं देखे हैं, यू कैन गो टू द प्लेलिस्ट, यू विल फाइंड ईच एंड एवरी लेक्चर ओवर देयर। सो यहाँ पर ये जो नाइन्थ वाला है ये आपका ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बनाता है एंड हियर दिस फर्स्ट पोजिशन इज गोइंग टू फॉर्म योर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। इट मीन्स दैट फर्स्ट एंड नाइन्थ आर श्योरली गोइंग टू बी एट द डाउनवर्ड पोजिशन। ओके, ये भी आपका डाउनवर्ड पोजिशन पे है सबसे नीचे और ये भी आपका सबसे नीचे प्रेजेंट होगा। आपको करना क्या है अब यहाँ पर आपको इसे क्लॉकवाइज घुमा देना है, स्टार्टिंग फ्रॉम द मोस्ट डाउनवर्ड पोजिशन। वन है तो ये आपका टू हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, फोर हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, दैट्स इट, नंबरिंग इज डन। सो सिंपल ट्रिक इज व्हाट, बिकॉज आपका जो नंबर वन नाइट्रोजन है पिरिमिडीन्स का वो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बनाता है तो इसका नीचे होना जरूरी है, नीचे होने के बाद आपको क्लॉकवाइज घुमा देना है। सिमिलरली ये वाली जो रिंग है आपकी जहां पर नाइन्थ पोजिशन को नीचे होना चाहिए, इसमें भी सेम रूल लगेगा, आपका क्लॉकवाइज चीजों को आप लोग घुमा देंगे, यानी जहां जहां आपकी पोजिशन नीचे होनी चाहिए वहां वहां आपका क्लॉकवाइज सर्कल घूम जाएगा। सो सेवन एट नाइन विल बी इन द क्लॉकवाइज पोजिशन। सो अब इसमें क्या होगा, एक ही रिंग बची है आपकी प्यूरीन की, यहां पर क्या होगा ऑब्वियसली उल्टा होगा, यहां पर सिक्स आपका टॉप पर प्रेजेंट होगा, सिक्स आपका टॉप पर प्रेजेंट होगा तो जाहिर सी बात है एंटी क्लॉकवाइज यहां पर जो है आपकी ओरिएंटेशन होगी। ओके, सो आपको ये याद है कि जिन जिन पोजिशन पर आपके नाइट्रोजन सबसे नीचे प्रेजेंट है वहां पर क्लॉकवाइज होगा, तो कहां कहां होगा, पिरिमिडीन में एक ही रिंग है वो ऑब्वियसली आपकी क्लॉकवाइज ही चलेगी एंड प्यूरिन्स में आपकी जो दो रिंग थी वहां पे नाइन नंबर जिस रिंग के अंदर आ रहा है वहां पर भी आपकी क्लॉकवाइज काउंटिंग होगी, बट आपकी प्यूरिन्स की जो फर्स्ट रिंग थी द सिक्स मेंबर्ड रिंग वहां पर आपकी एंटी क्लॉकवाइज काउंटिंग होगी क्योंकि वहां पर सिक्स नंबर आपका टॉप पर प्रेजेंट है। द फर्स्ट एंड नाइन्थ आर प्रेजेंट एट द लोअर मोस्ट पोजिशन, लेकिन आपका जो सिक्स होगा प्यूरीन रिंग का वो आपका टॉप पर प्रेजेंट होगा, उसमें फर्स्ट सबसे नीचे प्रेजेंट नहीं होगा। ऑलराइट, यहां पर फर्स्ट जो है सबसे नीचे नहीं प्रेजेंट, यहां पर सिक्स टॉप पे प्रेजेंट है। सो यू नीड टू चेंज द यू नो ओरिएंटेशन ऑफ काउंटिंग, आपको यहां पर क्लॉकवाइज काउंट नहीं करना है, आपको यहां पर एंटी क्लॉकवाइज वे में काउंट करना है। सो आपने क्या देखा, सबसे पहली चीज आपने देखी कि यहां पर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कौन कौन बनाएगा, पिरिमिडीन्स का नाइट्रोजन वन, प्यूरिन्स का नाइट्रोजन नाइन। ऑलराइट, सो ये सबसे नीचे प्रेजेंट होंगे, सो पिरिमिडीन्स में आपकी यू नो क्लॉकवाइज काउंटिंग स्टार्ट होगी, सबसे नीचे वन प्रेजेंट रहेगा और प्यूरिन्स में जो सेवन एट नाइन है वहां पर नाइन आपका सबसे नीचे प्रेजेंट है तो सेवन एट नाइन आपके क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होंगे। इसका जस्ट अपोजिट कर दीजिए, प्यूरिन की आपकी सिक्स मेंबर रिंग में सिक्स सबसे ऊपर प्रेजेंट होगा और एंटी क्लॉकवाइज आपकी काउंटिंग होगी। ऑलराइट, काउंटिंग इज डन, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड की पोजीशन आर डन। अब आपको ये याद करना है कि नाइट्रोजन कहां कहां प्रेजेंट होगा। नाइट्रोजन जब आप बात करते हैं पिरिमिडीन की और प्यूरिन की दोनों की, अगर मैं इकट्ठी बात करूं, हर ऑड नंबर पे आपका नाइट्रोजन प्रेजेंट होगा एक्सेप्ट फाइव, फाइव को छोड़ के हर ऑड नंबर पे नाइट्रोजन लगा दो, यानी कि आपका अगर नाइन मेंबर रिंग है तो वन आपका ऑड हुआ नाइट्रोजन लगेगा, थ्री आपका ऑड हुआ नाइट्रोजन लग जाएगा। ओके, सो इसमें वन और थ्री ही है बस, डन। यहां पे आपका वन ऑड है नाइट्रोजन लगेगा, थ्री ऑड है नाइट्रोजन लगेगा, फाइव कंसिडर करना नहीं है, सेवन नाइट्रोजन लग जाएगा, नाइन नाइट्रोजन लग जाएगा, नाइन से आगे मेंबर्स नहीं है। सो वन थ्री सेवन नाइन पोजिशन पर नाइट्रोजन, यहां पर वन और थ्री पोजिशन पे नाइट्रोजन। सो फर्स्ट पे नाइट्रोजन लगा हुआ है कन्फर्म्ड, थर्ड पे लगा हुआ है कन्फर्म्ड, यहाँ पे फर्स्ट पे लगा हुआ है कन्फर्म्ड, थर्ड पे लगा हुआ है कन्फर्म्ड, सेवन पे लगा हुआ है कन्फर्म्ड, नाइन पे लगा हुआ है कन्फर्म्ड, ऑल सेट। तीन चीजें पढ़ चुके हैं, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कौन से नाइट्रोजन के साथ बनेगा, ओके, नंबरिंग देख चुके हैं, क्लॉकवाइज कहां कहां होगी आपकी पिरिमिडीन में और प्यूरिन की इमिडाजोल वाले रिंग में, एंटी क्लॉकवाइज कहां होगी आपके प्यूरिन की जो सिक्स मेंबर रिंग है उसके अंदर। ऑलराइट, सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू गाइस, नाइट्रोजन कहां प्रेजेंट रहेगा, फाइव को छोड़ के सारे ऑड नंबर्स पे। ऑलराइट, ये चीजें अगर आपने पढ़ ली, आपको अब सिर्फ सब्स्टिट्यूएंट्स ऐड करने हैं और आपके सारे के सारे कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी। पिरिमिडीन्स के आपके एग्जांपल्स क्या थे, पिरिमिडीन्स के एग्जांपल्स थे आपके कट, दैट इज साइटोसिन, यूरेसिल एंड थाइमिन, और आपके प्यूरिन के एग्जांपल थे आलू गोभी, दैट इज एजी, आपका एडेनिन एंड आपका ग्वानिन। सो नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड द सब्स्टिट्यूएंट्स, कहीं जगह पर आपका अमीनो ग्रुप लगेगा और किसी जगह पर आपका ऑक्सो ग्रुप लगेगा यानी ऑक्सीजन लगेगा। सो आपने यहां पर क्या किया, बेसिकली अगर आप एडेनिन से स्टार्ट करें प्यूरिन से, तो आपने यहां पर सिक्स्थ पोजिशन पर अमीनो ग्रुप लगा दिया एंड दैट्स व्हाई योर एडेनिन इज आल्सो कॉल्ड एज सिक्स अमीनो प्यूरिन, बिकॉज आपकी प्यूरिन तो है ही ये नाइन मेंबर रिंग,
इस 9 मेंबर रिंग पर अगर आपने 6th पोजीशन पर अमीन ग्रुप लगा दिया है, इट इज गोइंग टू बी 6 अमीनोप्यूरिन। ये इसका साइंटिफिक नोमेनक्लेचर है। अगर आप यहां पर देखेंगे ग्वेनिन का, तो ग्वेनिन पे 6th पोजीशन पर आपका अमीनो ग्रुप नहीं है, यहां पर आपका ऑक्सो ग्रुप है एंड यहां पर 2nd पोजीशन पर आपका अमीनो ग्रुप आएगा। सो 2nd कार्बन और 6th कार्बन पर आप जो है सब्स्टिट्यूएंट्स ऐड कर देंगे, सो इसका नाम हो जाएगा आपका 2 अमीनो ओके 6 ऑक्सो प्यूरिन। सो 2 पे आपका अमीनो प्रेजेंट है, 6 पर आपका ऑक्सो प्रेजेंट है और प्यूरिन इज द नेम ऑफ रिंग। सो जाहिर सी बात है 2 अमीनो 6 ऑक्सो प्यूरिन विल बी द नेम ऑफ ग्वेनिन, इट इज गोइंग टू बी द साइंटिफिक नेम। सबसे मेन चीज आपको क्या समझनी थी यहां पर, सिर्फ और सिर्फ बैकबोन स्ट्रक्चर ऑफ दिस प्यूरिन एंड पिरिमिडिन। सो मैं आप लोगों को एक बार बना के भी दिखाऊंगा एट द एंड ओके कि किस तरीके से आपको करना है। नाउ यहां पर साइटोसिन, यूरेसिल और थायमिन की आपको बात करनी है। सो यूरेसिल आपका सिर्फ और सिर्फ आरएनए में पाया जाता है एंड थायमिन इज फाउंड ओनली एंड ओनली इन डीएनए, वी नो दैट वेरी वेल। ये दोनों कभी साथ प्रेजेंट नहीं हो सकते। सो यहां पर आपने देखा कि साइटोसिन में आपका 2nd पोजीशन पर ऑक्सो प्रेजेंट है एंड 4th पोजीशन पर आपका अमीनो प्रेजेंट है ओके। सो इट इज 4 अमीनो 2 ऑक्सो पिरिमिडीन ओके। रिंग का नाम यहां पर आ जाएगा, सब्स्टिट्यूएंट्स का नाम यहां पर आ जाएगा। यहां पर आपका 2nd और 4th दोनों पोजीशन पर ऑक्सो प्रेजेंट है इन केस ऑफ यूरेसिल ओके। सो आप इसे बोलेंगे 2 फॉर डायऑक्सो पिरिमिडीन ओके, दिस इज गोइंग टू बी योर यूरेसिल। और आपको एनसीईआरटी में एक लाइन मिलेगी दैट थायमीन इज नथिंग बट इट इज 5 मिथाइल यूरेसिल। इट मींस दैट इफ यू हैव एडेड द मिथाइल एट 5th पोजीशन देन दिस विल बिकम योर थायमीन, ये वाला ही आपका थायमीन बन जाएगा। सो यूरेसिल और इसमें अगर आप देखेंगे थायमीन में फर्क, तो सिर्फ इस ग्रुप का फर्क है, बाकी आपका कोई भी फर्क नहीं है। सो इट इज वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड कि आपको सिर्फ सब्स्टिट्यूएंट्स ऐड करने हैं। आपने यहां पर किया क्या, आपने सिर्फ इतना किया कि आपने नंबरिंग कर दी। ये समझ लीजिए आपके 6 मेंबर्ड की रिंग है। यहां पे आपने नीचे वाले नंबर से स्टार्ट किया, दैट इज नंबर 1, और आपने क्लॉकवाइज काउंटिंग स्टार्ट कर दी। सो 1 2 3 4 5 6 नाइट्रोजन किस किस पोजीशन पर होगा, इस पोजीशन पर होगा, इस पोजीशन पर होगा, 5th पे नहीं होता है, ऑड नंबर पे। दिस इज योर नंबरिंग एज वेल एज द पोजीशन ऑफ नाइट्रोजन, और ये आपका आगे चल के ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बना लेगा। ये तो आपका स्ट्रक्चर हो गया पिरिमिडीन का और आप वैलेंसी सेटिस्फाई कर लेंगे साथ साथ। नाउ इन द सेकंड थिंग, आपका एक 6 मेंबर्ड रिंग प्रेजेंट होगा, आपका एक 5 मेंबर्ड इमिडाजोल रिंग प्रेजेंट होगा। आपको यहां पर क्या करना है, 9th जो नाइट्रोजन रहता है ओके, 9th पोजीशन जो रहती है ये आपका ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बनाती है, तो 9th नंबर यहां पे डाउनवर्ड्स आया, तो इसमें आप क्लॉकवाइज काउंटिंग करेंगे, यानी दिस इज गोइंग टू बी 7, दिस इज गोइंग टू बी 8, दिस इज गोइंग टू बी 9, 7 8 9 का हो गया। 6th आपका सबसे ऊपर प्रेजेंट रहेगा और इसमें एंटी क्लॉकवाइज काउंटिंग होगी, और एंटी क्लॉकवाइज काउंटिंग कब हो सकती है, जब आपका 1 यहां पर हो। सो 1 2 3 4 और 5 आपके दोनों रिंग्स में कॉमन होंगे एंड 6 आपका क्या बन गया, प्यूरिन बन गया। सो यहां पर दोनों रिंग्स के नंबर जो है आपने दे दिए, दिस इज गोइंग टू बी प्यूरिन। ऑलराइट, नाइट्रोजन कहां कहां प्रेजेंट होंगे, 1 पे डाल दो, 3 पे डाल दो, 5 पे होता नहीं है, 7 पे डाल दो, 9 पे डाल दो, सारे ऑड नंबर्स पे, दिस इज बेसिकली योर प्यूरिन। इतना ही तो करना था सिर्फ हमें एंड दैट वी हैव ऑलरेडी डन। ऑलराइट, सो बेसिक थिंग आपने क्या देखी कि ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कौन कौन बनाएगा, पिरिमिडीन का N1, प्यूरिन का N9। सो इन दोनों को नीचे रख दो और दोनों में क्लॉकवाइज काउंटिंग, बची हुई आपकी एक ही रिंग है प्यूरिन की 6 मेंबर रिंग, उसमें एंटी क्लॉकवाइज काउंटिंग रख दो, 6 को सबसे ऊपर रख के। ऑलराइट, नाइट्रोजन कहां का ऐड होंगे, 1 3 7 9, 5 को छोड़ के जितने भी ऑड नंबर है वो। उसके बाद आपको जस्ट सब्स्टिट्यूएंट्स लगाने हैं, ऑक्सो लगाने हैं इन सम ऑफ द थिंग्स। फॉर एग्जांपल इन यूरेसिल 2 ऑक्सो ग्रुप्स आर एडेड ऑन पोजीशन 2 एंड पोजीशन 4। सिमिलरली यू हैव टू ऐड अमीनो ग्रुप, मिथाइल ग्रुप आपका सिर्फ एक में आएगा, दैट इज थायमिन, बिकॉज थायमिन इज कॉल्ड एज 5 मिथाइल यूरेसिल, आपकी एनसीईआरटी की लाइन है, यानी कि अगर आपने यूरेसिल की 5 पोजीशन पर मिथाइल लगा दिया तो आपका थायमिन बन जाएगा। ओके, सो दिस इज अ स्मॉल टैक्टिक टू अंडरस्टैंड द नंबरिंग। सब्स्टिट्यूएंट्स आप लोग याद कर ही सकते हैं, अगर इसमें भी कोई दिक्कत हो तो आप मुझे बता सकते हैं, आई विल बी मेकिंग अनदर वीडियो ऑन दैट। बट इतना आपको प्री मेडिकल लेवल पे पढ़ने की जरूरत नहीं है, इफ यू नो द नंबरिंग देन इट इज टोटली डन फॉर यू। इफ यू नो कि आपको कौन कौन सी पोजिशन पर नाइट्रोजन लगाना है, देन यू आर टोटली डन विद ऑल द थिंग्स दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड। थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड थैंक यू सो मच फॉर सपोर्टिंग मी सो वेल। आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं अगर आपको पसंद आई तो, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं
सो दैट यू नेवर मिस एन अपडेट फ्रॉम द ओजोन क्लासेस. और आप जो है हमारे साथ टेलीग्राम पर ज्वाइन हो सकते हैं विद द सेम नेम ओजोन क्लासेस, जिससे कि अगर आपको कभी कभी नोटिफिकेशन ना भी आए तो मैं आपको पर्सनली वीडियो शेयर कर दूं ऑन माय टेलीग्राम चैनल. थैंक यू सो मच गाइज फॉर वॉचिंग दिस. कीप सपोर्टिंग, कीप लविंग, लॉट्स ऑफ लव.